हेलो गाइस, वेलकम टू विल यू प्रेस द बटन। तो इसमें आपको चॉइस दी जाती है, जैसे कि यहाँ पे हमें दी गई है, यू हैव द एबिलिटी टू रीड एनीवन्स माइंड। लेकिन उसके साथ एक कॉन्सिक्वेंस होता है, जो कि या तो अच्छा हो सकता है या फिर बुरा। तो यहाँ पे इफ़ यू डू देन दे रीड योर माइंड टू। लाइक अगर मेरे पे एबिलिटी है कि मैं किसी का दिमाग पढ़ सकूँ, ठीक है, तो वो मेरा दिमाग भी पढ़ सकते हैं। सो दिस इज टफ वन एक्चुअली, बिकॉज इन कॉन्वर्सेशन, लाइक अगर मैं किसी का दिमाग पढ़ने की कोशिश करूँ, उन्हें भी पता चल जाएगा कि मैं क्या सोच रहा हूँ उनके बारे में। सो आई डोंट थिंक आई विल प्रेस द बटन। या आई विल नॉट प्रेस द बटन। 51% need. Oh yeah, this is pretty close. 50-50. Okay, next. Will you press the button if your children become great and true enjoyable people who you are proud of, but you have to name them either, I don't know what this is spelled, this either and this either. So well, actually नेम डिपेंड नहीं करता। लाइक अगर तुम सक्सेसफुल हो, कोई तुम्हारा नाम नहीं दिखाएगा कि कैसा अजीब सा नाम है, अनलेस ये कोई बीमारियों के नाम है जो मुझे नहीं पता। सो इन दिस वन आई विल एक्चुअली प्रेस द बटन। देखा 66% दबा देंगे। नाइस। ओके, नेक्स्ट। ट्रेवल बैक इन टाइम एंड स्टॉप वर्ल्ड वॉर 2 फ्रॉम हैपनिंग। एज अ रिजल्ट यू विल नेवर बी बॉर्न एंड योर लास्ट एक्ट विल बी टू सेव काउंटलेस अदर लाइव्स। देखो, लाइक वर्ल्ड वॉर 2 हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, राइट? दिस इज अ टफ वन एक्चुअली। लाइक अगर इसमें मैं बटन नहीं प्रेस करूंगा तो क्या मैं सेल्फिश हो जाऊंगा? सीरियसली, आई विल नॉट प्रेस द बटन। लाइक मेरी भी बहुत लाइफ है, तो या आई विल नॉट। 45% दबा देंगे या डिप्रेस्ड बंदे होंगे भाई जिन्हें अपनी लाइफ से कोई लेना देना नहीं। ओके, नेक्स्ट। Lightning fast internet always, but lose 3 finger of your choice. You know what? I will not press the button. Like अगर मेरी 3 उंगलियां चले जाएंगी तो मैं गेमिंग कैसे करूँगा भाई? I will not press the button. Seriously, 39% लोग अपनी उंगलियां गंवाने को तैयार हैं भाई। Okay, next. You have bills paid by other people forever, but always have 10 hobos near your place of residence. Like अगर अगर मैं बिल पे नहीं करता हूँ, लाइक खुद से नहीं करता हूँ, कोई और कर देगा, राइट? तो मेरे पे बिल के पैसे बच जाएंगे और वो पैसे मैं इन्हें दे सकता हूँ, या फिर उन पैसों का रिसोर्सेज वगैरह ऐसे कुछ। लेकिन अगर मैं नहीं दबाता हूँ बटन को, तो जैसा चल रहा है वैसे ही चलेगा, राइट? एक्चुअली आई विल प्रेस द बटन। लेट्स सी, 67% दबा देंगे। नाइस। नेक्स्ट, वी आर ऑन द गुड साइड। यू आर अ जीनियस and do extremely well in school, which I am not doing currently, but you can't start homework until 3 a.m. the night before, no matter how big the assignment project is. Well, मैं अभी भी अपना काम वगैरह लेट ही करता हूँ रात में, so I think I will press the button. Like मैं genius बन जाऊंगा भाई स्कूल में, which I am not. 65%, nice. वैसे भी मैं रात को देर तक ही जगता हूँ, सो या नेक्स्ट। कंप्लीट कंट्रोल ओवर योर स्लीप एंड ड्रीम्स, lucidity when you fall asleep and wake up. You must sleep for 18 hours per day. लाइक अगर मैं कंट्रोल कर सकता हूँ अपनी स्लीप को, तो मैं जल्दी भी उठ सकता हूँ। यू मस्ट स्लीप, मुझे सोना पड़ेगा। एक्चुअली आई विल नॉट प्रेस द बटन। लाइक 18 घंटे अगर मैं सोता रहूँगा तो मैं लाइक
6 घंटे बचे भाई मेरे पे दिन के, एंड उसमें क्या ही करूँगा मैं. सो आई विल नॉट. 51% दबा देंगे सीरियसली. ओके नेक्स्ट. You'll live in your Minecraft world forever, but a creeper will eternally follow you everywhere. Like in real life. वेल एक सेकेंड, अगर आपको इस चैनल पे माइनक्राफ्ट की वीडियोस चाहिए तो लाइक दबाओ यार, और नीचे कमेंट्स में भी बता देना ताकि मैं जान पाऊँ तुम क्या चाहते हो. ओके लेट्स गेट बैक टू वेयर वी वर. यू लिव इन योर माइनक्राफ्ट वर्ल्ड फॉर एवर. अभी तो कोई माइनक्राफ्ट वर्ल्ड नहीं है, बट अगर मैं कभी बनाऊंगा, वेल अभी तो कोई माइनक्राफ्ट का वर्ल्ड नहीं है, एंड अगर एक क्रीपर फॉलो करता रहेगा तो मैं उसे मार नहीं सकता. ये इन्होंने मेंशन नहीं किया, तो अगर मैं उसे मार सकता हूँ तो आई विल प्रेस द बटन, अगर नहीं मार सकता तो आई विल नॉट प्रेस द बटन. और वैसे भी मेरा अभी वही माइनक्राफ्ट का वर्ल्ड है नहीं, सो आई विल नॉट प्रेस द बटन. 67% नाइस. You live your fantasy life, but you die and become someone else, forgetting who you were and everyone you knew. I don't think I will press the button because मैं कोई और बन जाऊंगा, राइट? और अगर मैं किसी को जानूंगा ही नहीं, मैं ही नहीं रहूंगा, तो मैं फैंटेसी लाइफ कैसे एंजॉय कर पाऊंगा, यू नो. आई विल नॉट प्रेस द बटन. वो तो कोई और हो जाएगा ना. 57%. कम ऑन यार, थोड़ा दिमाग लगाओ. ओके नेक्स्ट. Be a rich, successful businessman, woman, but everyone hates you. Easy. I will press the button no matter who hates me because I will be rich. That's what I want. Seriously, 64% तुम नहीं दबाओगे? Like, I don't give a fuck about what other things about me. I am rich, I am successful, that's what I want. Next. Okay, so this is the last one, okay? The world turns into a zombie apocalypse. Also, you are a survivor, but your group send you to find items at a graveyard and leave you alone. अगर मैं बटन प्रेस कर दूंगा तो वर्ल्ड ज़ॉम्बी अपोकलिप्स बन जाएगा, राइट? और मैं सर्वाइवर होऊंगा, बट योर ग्रुप सेंड यू टू फाइंड आइटम्स एट अ ग्रेवयार्ड एंड लीव यू अलोन. एक्चुअली हमें वर्ल्ड को लाइक तबाह करना ही क्यों है? अगर मैं बटन प्रेस ना ही करूँ तो लाइक वर्ल्ड अच्छा वाला चलेगा ना. सो आई विल नॉट प्रेस द बटन. याद है 65% नहीं दबाएंगे. क्या मतलब मेरी फटती है ग्रेवयार्ड से? ओके ऐसा नहीं है, ठीक है. ओके या आई गेस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही गाइस. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दियो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में. और अगर आप चाहते हो कि मैं माइनक्राफ्ट खेलूँ तो कमेंट्स में ज़रूर बताना. एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस. बाय.